डियर स्टूडेंट वेलकम बैक टू डॉक्टर श्रीकांत फार्मेसी चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट फार्मेसी वीडियो। सो टुडे आई केम विद द कंटिन्यूशन पार्ट ऑफ लास्ट वीडियो, दैट इज एन ए फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग मेटाबॉलिज्म ऑफ ए ड्रग। इन अर्लियर वीडियो आई डिस्कस्ड द फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द ड्रग, केमिकल फैक्टर, बायोलॉजिकल फैक्टर ऑल्सो वी एनलाइटेड इन द लास्ट वीडियो। सो इन दिस पार्ट थ्री वी आर डिस्कसिंग the other factors like the altered physiological factor as well as the temporal factor. So these two factors also very much important in the rate of metabolism. So altered physiological factor, particularly pregnancy, both the phase 1 as well as phase 2 reaction will be altered. So animals shown that the maternal drug metabolizing ability is decreases in the later stages of the pregnancy. Okay, when the study across with the animals, it even clues that the maternal at the last stage of the pregnancy, the rate of metabolism is decreases. The reason behind that, the high level of hormones in circulation, so hence the rate of metabolism will be decreased. In women, example, taken a promozin as an pethidine is reduced with the rate of metabolism, or even the women's when they are taking the oral contraceptive, so there what happens, the rate of metabolism will be decreases. The reason behind that, the enzyme which is responsibility for the metabolism is decreases. Okay, so that is why during the pregnancy at final stage of pregnancy, the some or the drug its metabolism will be varied. So प्रेगनेंसी में क्या हो जाता है, जो 6 to 9 months जो रहता है ना वुमेन को, वो टाइम पे अगर हम लोग प्रोमाजिन और पेथेडिन ड्रग दिया तो उसका रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म कम हो जाता है। और अलावा जैसे मालाडी है, कॉन्ट्रासेप्टिव लेते रहे तो वो टाइम पे क्या हो जाता है, एंजाइम एक्टिविटी कम हो जाता है। सो इसलिए रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म कम हो जाता है। सो नेक्स्ट कम्स दी हार्मोनल इम्बैलेंस। सो एग्जाम्पल इधे पिट्यूटरी ग्रोथ हार्मोन। सो इफ इंक्रीज आर डिक्रीज, सो ऑटोमेटिकली द इंडक्शन एज वेल एज द इनहिबिशन विल बी टेक्स प्लेस। सो हेंस दी पिट्यूटरी ग्रोथ हार्मोन इज ऑल्सो वेरी मच इंपॉर्टेंट इन द रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म। समटाइम इट विल बी प्रोड्यूसिंग एज एन इंक्रीज द एंजाइम एक्टिविटी, वेर एज समटाइम इट शोइंग द इनहिबिशन ऑफ इट्स एंजाइम एक्टिविटी, सो देर बाय द अल्टर्ड इन द रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म। नेक्स्ट कम्स द थर्ड वन, डिसीज स्टेटस। एज आई डिस्कस्ड इन अर्लियर वीडियो ऑल्सो, एनी डिसीजेस अक्रॉस द अब्सॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एंड एक्सक्रीशन ऑलवेज वेरियस विथ रेस्पेक्ट टू द पर्टिकुलर ऑर्गन। सो पर्टिकुलरली वी आर डिस्कसिंग द मेटाबॉलिज्म विथ रेस्पेक्ट टू लीवर। लीवर इज एन ए मेजर ऑर्गन फॉर द मेटाबॉलिज्म। सो एनी डिसीजेस विच अक्रॉस विथ द लीवर, नेचुरली द मेटाबॉलिज्म इज डिक्रीजेस एंड ऑल्सो automatically the half life of the drug will be increases. That is nothing but accumulation of drug in the body will be increases. So you may, for example, the hepatic cirrhosis or jaundice, so in that condition what happen, the enzyme activity will be reduces, so thereby the metabolism rate also decreases. Another important in during the condition like a congestive cardiac failure, the blood flow to the liver will be decreases, hence what happen, the enzyme activity also decreases. So this is another important criteria to consider when the patient is suffering with a congestive cardiac failure. During that time what happen, the circulation, whatever the blood is required for the liver will be reduces, thereby enzyme activity will be reduces. So another factor is a temporal factor, that is a circadian rhythm. So variation in the enzyme activity with the light cycle, light, it is called as a circadian rhythm. So variation in the enzyme activity with respect to light cycle is nothing but in the morning or in the afternoon or in the evening. ओके, सो जो भी हमारे को जो बॉडी रहता है ना, जो लाइट के ऊपर भी हमारा एंजाइम एक्टिविटी अलग तरह रहता है। समझ लीजिए सुबह में
6 बजे से 9 बजे तक जो एंजाइम्स रहता है ना हमारा बॉडी का, वो बहुत ही एक्टिव रहता है, बहुत ही एक्टिव रहता है। सो इसलिए वो टाइम पे क्या हो जाता है, मैक्सिमम मेटाबॉलिज्म हो सकता है। अगर समझ लीजिए 2 to 5 दोपहर में लिए तो एंजाइम एक्टिविटी बहुत ही मिनिमम रहता है, क्या हो जाता तो मेटाबॉलिज्म विल बी लो आर मिनिमम। सो अनदर द टेम्पोरल फैक्टर इज द रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। सो व्हेन कम अक्रॉस ओरल रूट एडमिनिस्ट्रेशन द फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म विल बी अक्रॉस अस, वेर एज इन आईवी रूट सो देर इज अ नो क्वेश्चन ऑफ फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, हेंस द एक्सक्रीशन ऑफ द बॉडी फ्रॉम एक्सक्रीशन ऑफ द ड्रग फ्रॉम द बॉडी इज वेरी ईजिली। मैं समझता हूँ ये क्लास से बहुत ही सरल से the altered physiological factor that is in a pregnancy, pregnant women, hormonal imbalance और डिसीज स्टेटस, मतलब किस तरह से हमारे को द रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म विल बी इन्फ्लुएंसेस के बारे में मैंने क्लियरली बताया। और उसके अलावा टेम्पोरल फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, वो जो लाइट्स के हिसाब से हमारा जो एंजाइम एक्टिविटी इंक्रीज डिक्रीज होता बोल के हम समझ लीजिए। ओके, सो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑल्सो वेरी मच इंपॉर्टेंट। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।